ओवर लेके आ रहे प्रवीण काफी अच्छी गेंदबाजी इस टूर्नामेंट में उन्होंने की है गाड़ी

मोठा गडी बाद केलाय त्यांनी आणि फलंदाज असा फलंदाज एक घाव आणि दोन तुकडे परंतु समोर गोलंदाज तेवढा चतुर चालाक आणि बुद्धिवान चांगल्या चेंडूवरती एक चांगली विकेट आणि एक साथ टीम मध्ये झेल घेतला राजू भारत एकता ब्लॉक होल टाकलेला चेंडू एक धाव पूर्ण दुसरी धाव घेण्याचा कुठलाही मानस नाही त्या ठिकाणी स्ट्राइक स्वतःकडे ठेवण्याचा प्रयत्न चार चेंडू आणि तेरा धावांची गरज सेमी फायनलचा पहिला सामना आणि अंतिम षटक निर्णायक षटक यानंतरची समालोचनाची धुरा मी आमचे नियमित समालोचक सोनू अत्ना यांच्याकडे सुपूर्त करतो आणि आमच्या पुढच्या मॅचच्या तयारीला लागतो कृपया डिंटोरेने आपला निर्णय कळवायचा आहे लवकर अभिनंदन तुमचं खूप चांगलं असं योगदान दिलं आणि तुम्हाला पुढच्या वारसाली शुभेच्छा बहुत बढ़िया विकास किया बहुत बहुत शुक्रिया आपका आपको आपने हमें समय दिया और कॉमेंट्री बॉक्स में आए काफी बातें आपसे सीखने के लिए मिली बढ़िया समालोचन यहाँ पे हमारे साथी कमेंटेटर विकास जी सर के साथ हुई और विकास सर क्या कहेंगे इस मैच के बारे में किस तरफ झुकता हुआ नजर आ रहा है आपको इस मैच ये गेंद सबसे महत्वपूर्ण होगी इस गेंद पर क्या होता है डॉट गेंद और इंदौर एक रन पूरा दूसरा भी पूरा बॉल ग्यारह रन कुछ कहा नहीं सकता रोमांच बढ़ता हुआ रोमांच बढ़ता हुआ अगली गेंद और वाइट का इशारा आता वो अंपायर का वाइट अंदर किसी ने भी आना नहीं है इसके बाद मैच होना है सेमीफाइनल का मैच है समय ना ले पेनल्टी लगेगी दो तो गेंदे दस रनों की जरूरत क्या कहेंगे शकील भाई सांस रोकने वाला मैच धड़कने तेज होते हुए इंदौर में कोई हार्ट का अगर पेशेंट हो तो वो ये मैच ना देखे क्योंकि बहुत ही धड़कने तेज करने वाला मैच और इस बीच हवा में गेंद और ये नौ लैंड में गिरती इस बीच दूसरा रन पूरा और ये दो रन एक बॉल आठ रन मॉडिंग विजया अजुन का ही हो अजून सामना संपलेला नाही प्रेक्षकांनी संयम ठेवा खेळाडूंनी हो, संयम ठेवा क्रिकेट हो। का खेळ काही येऊ हो शकत आणि वाईटचा इशारा पंचांचा एक बॉल सात रन रिव्ह्यू

दौड़ते हुए जाते हुए क्या मैच देखने मिला लाजवाब मैच दोनों टप पाए शकिल भाई आपको बहुत सही अंदाजा है काफी अनुभव क्रिकेट का आपने कहा था कि ऑस्ट्रेलिया और इंडिया का मैच हो रहा है उसी तरह का मैच देखने मिला दोनों जी टीमें में ऑस्ट्रेलिया भी हार मारने के तैयार नहीं और इंडिया भी नहीं क्या कहिए आप बताइए कुछ काफी मजबूत टीम है दोनों और चला इंदौरे फील्डिंग लावा लगे सुपर ओवर ची मैच लक्ष्मी भगवळी त्यांचं या ठिकाणी आगमन त्यांचं आर्थिक स्वागत खूपच असं थर्रक मॅच पाहायला मिळते इंदोरे वर्सेस मोहाडे चला कोच अनिल भाऊ लवकर शेत लावायचंय और अनिल ये हेड कोच आहे के या मॅच देखने मिला चला लवकर अजून मॅच व्हायचंय फायनल खेळायची आहे बहुत बड़ा मैच क्या मैच बहुत बढ़िया गेंदबाजी की थी फिर भी का शकील भाई इतना आसान नहीं है में रनों रोकना, और हमारे साथ ही कैलाश भाई दिखे मुझे नजर आते हुए सुपर ओवर चालोचन मी वक्ते महाराज आमंत्रित करतो, दो सुंदर वाणीतून

षक अशी ही मॅच बघायला मिळते सर्व प्रेक्षकांना आपल्या भूमिपुत्रांना बघण्यासाठी पूर्ण काब असं एकवटलंय बॉल बघूया किती धाव होत आहेत आणि चार धावा खनखनीत असा हा चौकार హార మన తయారు నేను కావే భూమిసూత్ర బా पुढत चेंडू घेऊन आलाय तो प्रतीक मारलाय फटका बघूया किती धाय होत आहेत ऑफ साईडला मारेला फटका नक्की आणि

चार धावा उड मार ला मारलेला हा खनखनी संघर्ष मोठी उपयुक्त अशा या धावा सोळा धावा सतरा धावांची गरज इंदोरी संघाला मित्रांनो मॉडी लगेच क्षेत्राक्षर साजवायचंय मॉडी वाल्यांनी चला मित्रांनो दोन बॉल वाईट टाकले आणि त्याचा परिणाम आपल्या समोर दिसतोय ते वाईट बॉल जर पडले नसते Até a próxima. रोमहर्षक असा हा सामना चला इंदोरेशकांकडून सा पिटर बॅट्समन कोण मैदानात उतरते बघूया पुऱ्या गावकऱ्यांचं लक्ष आपल्या या लेकरांच्या खेळाकडे मैदानात उतरल्यानंतर काही जीव ओतावा लागतो याच तीही याच डोळा आपल्याला बघायला मिळतोय बहुत बड़ा मैच यहाँ पर चलता इंदौर और मोड़े के बीच दोनों ही मजबूत टीमें क्या मैच देखने मिल रहा है कोई हार मानने के लिए तैयार नहीं है बढ़िया करते हुए अपन तो दरगुड़ी आपला मित्र आप बात हो इड़ बहुत बड़ा मैच दोनों ही मजबूती में चांदर मैच चलता हुआ तो अपन तो अपन दरगुड़ी अलवा अगले सचिन और वैभव अगला पहला और लेकर आ रहे सुनो अगली कैद सोनू के उसका सामना करेंगे वो थोड़ी शांति क्या अगली कैद दोनों के वेबो के लिए और वाइट पहली गेंद पे व्हाइट रूप में एक रन आता हुआ खाता खुलता हुआ यहाँ पर इंदौर टीम का एक गेंदों में चाहिए सोलह रन अगली गेंद दोनों के वेबो के लिए और थोड़ी सी मिसफील्ड होती हुई एक रन आता हुआ एक गेंद और दो तो रन स्ट्राइक पर सचिन अगली गेंद दोनों के सचिन के लिए और एक शानदार चौका बहुत बढ़िया बल्लेबाजी करते हो यहाँ पर सचिन चार गेंदों में ग्यारह रनों की जरूरत अगली गेंद दोनों के सचिन के लिए और विकेट वाइट का इशारा था वो अंपायर का विकेट वाइड बढ़िया जबरदस्त फल फलंदाज आते हुए समा और इसी पे स्ट्राइक पर है वो सचिन स्ट्राइक पर है समा चार गेंदे दस रनों की जरूरत दोनों के गेंद सचिन के लिए और तो तीन तीन चेंडू सात नाव गरज संघाला क्या मैच देखने मिल रहा है कोई हार मानने के लिए तैयार नहीं गेंदो और मोहड़ी के बीच चलता हुआ सेमीफाइनल का मैच पहला सेमीफाइनल अगले अगली गेंद सोनू के दो गेंदों में छ रनों की जरूरत यहाँ पर ट्राइक करे सचिन सा बढ़ती हुई तेजी से अगली गेंद सोनू की रन एक बॉल चार रनों की जरूरत क्या मैच है सांस धड़कने बढ़ती हुई मैच देख रहे वो चार सौ लाइव देख रहे इमेज पंद्रह क्रिकेट लाइव क्या कहेंगे बहुत बड़ा मैच दोनों बल्लेबाज कुछ आपस में बात करते हुए स्ट्राइक पर है वो सचिन नॉन तो स्ट्राइक पर है वो समा क्या करेंगे गेंदबाज सुनो क्या दबाओ जेल पाएंगे बल्लेबाज या गेंदबाज काफी दबाव भरा मैच प्रेक्षक भी काफी दबाव में इस समय काफी मात्रा में दर्शक इस मैच को देख रहे इंदौरे और माड़ी के बीच और हमारे यूट्यूबर एम एच पंद्रह क्रिकेट लाइव पर साढ़े चार सौ जन देख रहे लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे उस दर्शकों से विनंती अगली गेंद दोनों तो की और फिर से पैर पे लगे एक रन तेजी से दौड़ते हुए पूरा और रन आउट और एक रन से मैच देते हुए यहाँ पर बाड़ी वाली तो क्या गेंदबाजी दबाव में दोनों एक रन से थ्री विकेट हासिल करते हुए थ्री पिक रन से बॉडी जीत हुई यहां पर क्या कहेंगे शकील भाई बहुत बड़ा मैच कुछ पता है आप इस मैच के बारे में धन्यवाद सुनील भाऊ तुम्हें आले सामन्याचा आनंद घेतला काय सांगाल या सामन्याबद्दल धन्यवाद आणि या सामन्याचा मॅन ऑफ द मॅच घेण्यासाठी सोनू पैलवान यांनी कॉमेंट्री बॉक्सकडे यायचं